यार ये अभी अभी हुआ है और ये देखो ये बारिश में ना यही बस होता है और कैप्चर करने में थोड़ी देर कर दी मैंने। ये सामने हुआ है जेल चौरंगी के पुल के ऊपर, जेल के सामने। अभी मैं यही देख रहा था खड़े होके सैफ भाई और मैं कि बात कर रहे थे अल्लाह ना करे कोई ऐसा हादसा हो, और ये हो गया। एक ट्रक वो रहा। हाँ सैफ भाई, स्लिप हो गया ना, उससे जोर से ब्रेक मारा। यही अभी हम बातें कर रहे थे ना बारिश में। अल्लाह बचाए यार। सामने वहाँ पे वो खड़ा हुआ है, अल्लाह ना करे उसमें कुछ हो जाए मसला। ओए बच गया, ओए गिर गया, ओए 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 ओए